अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू यूट्यूब चैनल। मैं हूं मरवान और आप देख रहे हैं जंगल में मगर। आज हम आपको ले जा रहे हैं पैरट्स की एक रंगीन दुनिया में, जहां रेड और लुटिनो रोज़ेला, लोरीज, सन कनोर्स, पाइनएप्पल और ग्रीन चिक कनोर्स, रिंगनेक पैरट्स हर रंग में, वायलेट, ब्लू और उसके अलावा वाइट, येलो, ग्रीन, तो ये सारे उसके अंदर मौजूद हैं। रॉ पैरट्स हैं और एक बहुत ही ख़ास और कम दिखने जाने वाला स्पीशीज़ लॉर्ड डर्बी। सब एक साथ मज़े से सेब एप्पल खा रहे हैं। ये वीडियो सिर्फ देखने के लिए ही सूथिंग नहीं, बल्कि हर पैरट की पर्सनैलिटी, न्यूट्रिशन, बिहेवियर और केयर का एक ज़बरदस्त मिक्स है। तो रुकिए मत, वीडियो को आखिर तक देखिए, क्योंकि इसमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एप्पल यानी सेब पैरट्स के लिए एक लजीज और हेल्दी फ्रूट है। इसमें होता है विटामिन सी, जो इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करता है, फाइबर डाइजेशन को सपोर्ट करता है, वाटर कंटेंट जो हाइड्रेशन मेंटेन करता है। पैरट्स के लिए फ्रेश फ्रूट्स, स्पेशली सीजन फ्रूट, एक नेचुरल पार्ट होते हैं उनकी डाइट का, लेकिन मॉडरेशन ज़रूरी है। अब बात करते हैं म्यूटेशंस पे। रेड एंड लुटिनो रोज़ेला पैरट्स, ऑस्ट्रेलिया से ताल्लुक़ रखने वाला ये पैरट ब्राइट रेड और येलो फीचर्स की वजह से इंस्टेंटली रिकॉग्नाइजेबल होते हैं। रोज़ेलास थोड़े इंडिपेंडेंट होते हैं, लेकिन अगर छोटी उम्र से टेम किया जाए तो वो प्यार भरे और लॉयल कंपेनियंस बन जाते हैं। इनका डाइजेस्टिव सिस्टम फ्रूट्स को अच्छी तरह प्रोसेस करता है और एप्पल उनका फेवरेट ट्रीट बन जाता है। लुटिनो रोज़ेला जेनेटिक म्यूटेशन की वजह से और भी ब्राइट लगते हैं। इन्हें देखना एक विजुअल डिलाइट है। लोरीज और लोरी किड्स नेक्टर फीडिंग पैरट्स हैं। ये जूसी फ्रूट से प्यार करते हैं और एप्पल उनके लिए परफेक्ट है, क्योंकि इसमें जूस भी होता है और फाइबर भी। इनका डाइजेशन नेक्टर बेस्ड होता है, इसलिए ये सॉलिड फूड को थोड़ा डिफरेंट प्रोसेस करते हैं। सन कनोर एक वाइब्रेंट, एक्सप्रेसिव और सोशल पैरट है। ये पैरट लाउड भी होते हैं, एफेक्टेड भी। इन एप्पल जैसे सॉफ्ट फ्रूट्स से फीडिंग करना बॉन्डिंग एक्सपीरियंस भी बन जाता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका कनोर आप पर ट्रस्ट करे, तो स्टार्ट विद हैंड फीडिंग, स्लाइस बाय स्लाइस। सन कनोर एक्टिव होते हैं, इसलिए उन्हें एनर्जी रिच और हाइड्रेशन बेस्ड स्नैक्स की ज़रूरत होती है। एप्पल फिट्स परफेक्टली। ग्रीन चिक एंड पाइनएप्पल कनोर। ग्रीन चिक कनोर काम और क्विक होते हैं, अनलाइक सन कनोर्स। ये स्मार्ट, रिस्पॉन्सिव और ट्रेनिंग फ्रेंडली बर्ड्स हैं। पाइनएप्पल कनोर ग्रीन चिक का एक कलर म्यूटेशन है, जिसमें येलो और रेड टोन ज़्यादा प्रोमिनेंट होते हैं। इन पैरट को जब बोर्डम होता है तो उन्हें फ्रूट बेस्ड एनरिचमेंट दिया जा सकता है, जैसे कि एप्पल स्लाइसेस, फ्रोज़न या स्क्यूअर फॉर्म में। रिंगनेक पैरट्स वाइट, ब्लू, वायलेट, येलो, ग्रीन। रिंगनेक पैरट्स दुनिया के सबसे इंटेलिजेंट और टारगेटिव पैरट्स में शामिल हैं। ये बर्ड्स मिमिक करना सीख लेते हैं और उनका स्पीच क्लैरिटी इंप्रेसिव होता है। वाइट और ब्लू रिंगनेक रेयर होते हैं और वायलेट रिंगनेक्स की शाइनी अपीयरेंस व्यूअर्स को इंस्टेंटली अट्रैक्ट करती है। इन पैरट्स को एप्पल देना नॉट ओनली न्यूट्रिशनल है, बल्कि ट्रेनिंग ट्रिक भी बन सकता है। हर गुड बॉय के बदले में एक स्लाइस। अब चलते हैं रॉ पैरट्स की तरफ। रॉ पैरट्स यानी हमारे ट्रेडिशनल देसी पैरट्स, जिनको हम पहाड़ी तोता भी, कश्मीरी तोता भी बोलते हैं, जिनका कलर यूजुअली ब्राइट ग्रीन होता है और नेचर इंटेलिजेंट। ये बर्ड बाउंडेड इन्वायरमेंट में लॉयल और रिस्पॉन्सिव हो जाते हैं। एप्पल इनके लिए एक एनर्जेटिक स्नैक है, लेकिन ये ज़्यादा मुंह में भरने की आदत रखते हैं, इसलिए स्लाइसेस छोटे और थिन होने चाहिए। अब बात करेंगे लॉर्ड डर्बी पैरट्स के बारे में, जो कि मेरे मोस्ट फेवरेट पैरट हैं। लॉर्ड डर्बी यानी डर्बियन पैराकीट एक रेयर और मैजेस्टिक स्पीशीज़ है। ये पैरट्स लार्जर साइज़ के होते हैं और इनका फेस स्ट्रक्चर यूनिक होता है। ब्लैक बैंड अक्रॉस द बीक और स्टर्निंग ब्लू ग्रीन बॉडी फीचर्स इन्हें इंस्टेंटली रॉयल बना देते हैं। लॉर्ड डर्बी पैरट्स थोड़े डोमिनेंट और इंटेलिजेंट होते हैं। ये किसी भी चीज़ को एसेस करते हैं पहले, फिर खाते हैं। एप्पल के टुकड़े जब उन्हें दिए जाएं तो वो पहले उन्हें चेक करते हैं, स्मेल करते हैं, फिर एक शानदार तरीके से बाइट लेते हैं। इन पैरट्स के लिए मेंटल स्टिमुलेशन ज़रूरी है और हैंड फीडिंग एप्पल्स कैन बी अ वे टू स्ट्रेंथन बॉन्ड एंड ट्रस्ट। फ्रूट्स पैरट्स के लिए ज़रूरी है, मगर हर फ्रूट सेफ नहीं होता। अवॉइड करें एवोकाडो, चॉकलेट, कैफीन और एप्पल सीड वगैरह। जब आप एप्पल दें, अगर तो आप सीड आसानी से निकाल सकते हैं तो कोशिश करें कि आप उनमें से सीड्स को अलग कर लें। एप्पल को
ओकेशनली ट्रीट के तौर पर दें और फीडिंग से बचाएं। क्लीन वाटर, लार्ज केज, टॉयज और इंटरेक्शन, ये सब ज़रूरी हैं पेट्स की हेल्थ और हैप्पीनेस के लिए। अगर आपको ये रंगीन, इंफॉर्मेटिव और हेल्थ वार्मिंग वीडियो पसंद आई तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट में ज़रूर लिखें आपका फेवरेट पेट स्पीशीज़ कौन सा है और क्या आप भी अपने पेट्स को एप्पल खिलाते हैं। मिलते हैं अगले एपिसोड में एक नए पैरट या वाइल्ड क्रिएचर के साथ। तब तक नेचर का ख्याल रखें और मज़ीद जो वीडियो चल रही है एंजॉय करें। लोरीज को देखें, रोज़ेला को देखें, कनोर म्यूटेशंस को देखें और आप देखें कि किस तरह रहते हैं, रहन सहन कैसा है, उनको एंजॉय करें, इनकी आवाज़ों को एंजॉय करें। मिलते हैं अगले एपिसोड में एक नए पैरट या वाइल्ड क्रिएचर के साथ। तब तक नेचर का ख्याल रखें और पैरट से दोस्ती बरकरार रखें। अल्लाह हाफ़िज़।